हाँ भैया, क्या दिक्कत है? भैया हमारा टायर पंचर होगा, खोल के लाने का बनाए दो। लाओ फट से टायर देखी। मैं भैया पानी तो हुआ रखा, तुम कैसे चेक करी हो यार? हाँ यार, अरे भैया, हम पानी से पिंचर ना चेक करी थे, हमारे पास नई टेक्नोलॉजी है। इसे चेक हो जी तो चेक करो फिर। ओ भाई अबे ये कब से पंचर में काम भैया, ये लग गया पंचर है। भाई? अबे इंडिया भाई, कुछ भी हो सकता है। सल्यूट है भाई, सल्यूट है।